अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये हैं जी हमारे प्यारे से पैरट। ये मेल है, ये फीमेल है। ये देखें, ये काफ़ी सारी बातें करता है, अगर बुलाए तो फिर ये गुस्सा कर लेता है। वैसे तो ये बहुत सारी बातें सुनाता है हमें भाई। मिठू मिठू, ये मिठू। ये देखें, ये है मेल और ये फीमेल। मिठू मिठू, या मिठू, या मिठू। ये जी हमारे पास ये भी है और एक और भी। ये देखें, ये लव बर्ड भी है। ये भी बीच में जो ये हैं जी हमारे कबूतर। ये वो सफ़ेद कबूतर ने, वाइट वाले ने एग भी दिए हुए हैं। ये देखें, ये नीचे भी हैं इनके चिक्स। वो देखें, वो देखें बड़े हुए। वो आपको नज़र नहीं आ रहे, ये देखें, अब नज़र आए। ये देखें, ये भी है, वो इनके चिक्स हैं दो। और ये हमारे कबूतर हैं जी।